दोस्तों, स्वागत है आपका आज एक नई वीडियो में। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये आहूजा का एम्पलीफायर आया है अपने पास 250 वाट है। तो इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि इसकी जो आवाज़ है वो कट कट के आ रही है। जो कि मैंने एम्पलीफायर को खोल लिया है और मैंने सोचा कि इसका भी एक वीडियो बनाया जाए और आपके लिए इसका वीडियो बनाया जाए दोस्तों। तो इसलिए मैंने सोचा कि इसका वीडियो बनाया जाए। तो चलिए दोस्तों, इसके अंदर वोल्टेज स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और क्या क्या इसके अंदर दिक्कत है ये भी चेक करेंगे। तो मैं अभी इसकी ऑडियो सुनाकर दिखाना चाहता हूँ। तो देख सकते हैं एम्पलीफायर ऑन हो चुका है। तो अभी मैं इसकी आवाज़ सुना के दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं कट कट के आवाज़ आ रही इसकी। कट कट के आवाज़ आ रही इसकी। तो चलिए अभी, और एक बात ये है दोस्तों कि ये जो एम्पलीफायर है, जो एक बंडल आता है उसका एक ये एम्पलीफायर है और वो खाली गणपति में 10 दिन ही चलाते हैं और बाद में ये एम्पलीफायर रख देते हैं वो साल भर के लिए। साल में 10 दिन चलता है ये खाली, और बाकी ये एम्पलीफायर एक जगह पड़े हुए रहता है। तो इसी की वजह से ये प्रॉब्लम आई है इसके अंदर। तो जल्दी से हम इसको चेक करेंगे कि इसका क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्तों, मैं एक बार कैमरे को सेट कर लेता हूँ। आज मेरे पास कोई कैमरामैन नहीं है, तो चलिए मैं कैमरे को एक बार सेट कर लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैंने कैमरे को सेट कर लिया है अभी। तो अभी इसको एम्पलीफायर तो ऑन है, ये देख सकते हैं इसकी आवाज़ कट कट के आ रही है। तो अभी मैं इसका वोल्टेज चेक करता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसका वोल्टेज हम चेक करेंगे। एक प्रॉप को मैं यहाँ पे ग्राउंड कर देता हूँ और उसको जल्दी से सॉर्ट आउट करने की कोशिश करता हूँ कि जल्द से जल्द इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो चलिए मैं इसको अभी यहाँ पे वोल्टेज चेक करना है दोस्तों। ये दो जो कैपेसिटर है वहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे कि यहाँ पे 18 वोल्ट प्रॉपर बन रहे हैं या नहीं बन रहे। तो चलिए यहाँ पे 18 वोल्ट है। तो हमारा जो 18 वोल्ट का जो रेगुलेटर है वो ओके है। तो उसके बाद में दोस्तों, ये जो लाइन जा रही है नीचे से, तो उसमें वोल्टेज चेक करना है। तो देख सकते हैं, और ये जो प्रीसेट है यहाँ पे लगे हुआ, उसके ऊपर भी एक बार चेक करना है दोस्तों। तो देख सकते हैं इसके ऊपर भी वोल्टेज है। तो एक बार ड्राइवर वोल्टेज चेक कर लेते हैं इसका। तो देख सकते हैं दोस्तों, इसके अंदर कोई भी ड्राइवर वोल्ट नहीं बन रही, जो कि वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ मैं यहाँ पे। तो देख सकते हैं वोल्टेज, जो कि मैंने प्रॉप पहले से ग्राउंड कर दी है। तो इस प्रेसेट को एक बार घुमा के देखते हैं कि इसके अंदर ड्राइवर वोल्ट बनती है या नहीं बनती। तो देख सकते हैं अभी भी कुछ नहीं है इसके अंदर ड्राइवर वोल्ट। तो चलिए अभी देखते हैं इसको, तो क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। तो इस प्रीसेट पे वोल्टेज चेक करना है उसको। तो देख सकते हैं इसके ऊपर भी 11 वोल्ट बन रहे हैं, और ये देख सकते हैं। तो जो प्रीसेट का एंड सिरा है उसके ऊपर चेक करेंगे, इनपुट और आउटपुट पे चेक करेंगे दोस्तों। तो देख सकते हैं आउटपुट पे कोई वोल्टेज नहीं है। तो एक बार मैं इस प्रीसेट को घुमा के देखता हूँ, क्योंकि हो जाए तो ठीक है, नहीं तो इस प्रीसेट को मैं बदली कर दूंगा। तो कुछ भी नहीं है दोस्तों, देख सकते हैं मैं यहाँ पे चेक करता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, कभी आ रहा है कभी जा रहा है, देख सकते हैं। तो एक बार मैं इस प्रीसेट को निकाल ही लेता हूँ आपके सामने। मैंने अभी बंद कर दिया है एम्पलीफायर को। क्योंकि ये वोल्टेज कभी भी छोड़ पकड़ कर रहा है, इसी की वजह से मैं चाहता हूँ कि ऐसी दिक्कत बार बार ना आए। तो उस दिन जो मैंने जो जो अपने डायोड चेक किए थे दोस्तों, तो उसकी वीडियो कट हो चुकी थी, इसलिए मैं सॉरी चाहता हूँ दोस्तों, क्योंकि मेरे पास कोई कैमरामैन नहीं और मैंने कैमरे तरफ ख्याल नहीं दिया। तो ये देख सकते हैं, ये प्रीसेट मैंने इसके अंदर से निकाला है। तो अभी मैं दूसरा प्रीसेट देखता हूँ सेम इसके सरी का मेरे पास है या नहीं। तो चेक करेंगे दोस्तों। थोड़ा सा मैं प्रीसेट देखने तक थोड़ा सा वीडियो को स्टॉप कर लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने ये प्रीसेट दूसरा लिया है, देख सकते हैं। तो अभी मैं इसको इसके अंदर इंस्टॉल करके दिखाता हूँ।
जो कि हमारी तरफ बारिश भी बहुत चालू है दोस्तों। इसी की वजह से थोड़ा सा आवाज़ में कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, तो उसी के लिए मैं सॉरी चाहता हूँ, क्योंकि बारिश को चलती हुई वीडियो में आए तो हम कुछ नहीं कर सकते दोस्तों। तो चलिए मैं अभी इस प्रीसेट को यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर दिया है अभी। तो थोड़ा सा मैं वीडियो स्टॉप कर लेता हूँ, बारिश जान देता हूँ बाद में। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसको शोल्डर भी कर दिया है अभी। तो अभी इसका वोल्टेज चेक करेंगे। तो एंड सिरे में देखेंगे दोस्तों कितना वोल्टेज इसके अंदर। तो अब मेरी ग्राउंड नहीं हुई अच्छी तरह से। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों, ताकि हमें भी मोटिवेट मिले वीडियो बनाने के लिए। तो देख सकते हैं एंड सीरियल में 17 वोल्ट है, और इसके थोड़े कम आएंगे यहाँ पे 1 या 2 वोल्ट। तो देख सकते हैं 15 वोल्ट आ रहे इसके अंदर। तो अभी ये सही हो चुका है, और ड्राइवर होल्ड की भी इसके अंदर मौजूद हुए होंगे। देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल एक्यूरेट आ चुके हैं। तो थोड़ा ज़्यादा है तो मैं इसको थोड़ा घुमाने की कोशिश करूँगा, और 5 वोल्ट पे इसको सेट करने की कोशिश करूँगा। तो देख सकते हैं अभी ये प्रॉपर 5 वोल्ट हो चुका है, और इसकी ऑडियो भी मैं आपको सुना के दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं इसकी ऑडियो भी क्लियर हो चुकी है दोस्तों। तो अभी मैं सामने से कैमरा ला के और इसकी आवाज़ ये करके दिखाता हूँ, क्योंकि तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं सामने से दिखाना चाहता हूँ कि पहले इसकी आवाज़ बहुत खराब आ रही थी। देख सकते हैं अभी इसकी ऑडियो क्लियर आ रही है। तो चलिए दोस्तों, इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपके लिए इस तरह की वीडियो हम ला पाए। क्योंकि ये देख सकते हैं ये जो प्रीसेट हमने ये बदली किया है, ये देख सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं इसको बदली कर दिया हमने। और ये जो मैं थोड़ा सा बंद करके यहाँ से थोड़ी ये गंदगी हो चुकी है, जो कि मैं इसको साफ कर लेता हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों इस तरह से चेक करना है, और ज़्यादा खोल फिटिंग के झंझट में नहीं पड़ना है, क्योंकि इसके अंदर यहाँ पे ही फॉल्ट होता है, जो कि ड्राइवर होल्ड उसको अगर कम मिल रहे या नहीं मिल रहे तो इसकी आवाज़ कट कट के आती है। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ दोस्तों कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस तरह की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब लाइक शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए वंदे मातरम दोस्तों, और जय श्री राम। हम ज़्यादातर के वीडियो लंबा नहीं बनाते, क्योंकि आप लोग भी बोरिंग हो जाती है दोस्तों वीडियो। तो इसीलिए हम ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाते, और शॉर्टकट में बताते हैं दोस्तों, क्योंकि मैंने इसको खोल के भी रखा था, और इसके अंदर गंदगी इतनी थी कि ये एम्पलीफायर दिख नहीं रहा था। तो अभी देखिए कितना क्लीन किया है मैंने इसको। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए।